हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पिन। मैं आपका स्वागत करता हूँ टॉप जीके क्लासेस में। तो दोस्तों, अभी अभी हाल ही में रेलवे की तरफ से कंप्यूटर बेस्ड जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके रिगार्डिंग जो है एक नोटिस जारी किया है। तो दोस्तों, इसमें हम लोग जानेंगे कि क्या हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक काउंट होंगे, क्या वर्ड हाईलाइटेड रहेंगे, जो भी टाइपिंग संबंधी क्यूरी हैं दोस्तों, सब हम एक एक करके देखेंगे कि रेलवे ने किसके बारे में क्या कहा है और फुल मिस्टेक हाफ मिस्टेक काउंट होगा कि नहीं होगा, सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं जो इसका फर्स्ट पॉइंट है वो क्या है। दोस्तों, फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों जो कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट जो होने वाला है ये कब होगा दोस्तों। तो जैसा कि नोटिस पहले भी आ चुका है दोस्तों, 12 अगस्त को जो है ये होगा। और सिटी इंटीमेशन स्लिप कब आएगा दोस्तों, तो वो 3/8/2022 तक जो है वो सिटी इंटीमेशन आ जाएगा दोस्तों। सभी लोग अपना देख लीजिएगा। और जो इसमें इंग्लिश के लिए जो वर्ड्स होंगे दोस्तों वो 300 वर्ड होंगे, और जो हिंदी के लिए वर्ड्स होंगे वो 250 वर्ड होंगे। ये सभी लोग आप लोग जानते ही हैं। और दूसरा पॉइंट ये कह रहा है कि जो भी कैंडिडेट हैं, यानी कि दोस्तों जो भी कैंडिडेट हैं जो इंग्लिश या हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हैं, जैसे कि दोस्तों कुछ दिन पहले आरआरबी ने जो है वो एक लिंक ओपन किया था। जो लिंक एक्टिवेट हुआ था दोस्तों, जिसमें इंग्लिश या हिंदी सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन दिया गया था, तो कई दोस्तों का ये क्वेरी था कि सर मैंने जो है वो लैंग्वेज सेलेक्ट नहीं किया है। तो वही दिया है दोस्तों कि जब आप वहाँ बैठेंगे, हॉल में बैठेंगे, तो वहाँ पे आपका जो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज होगा वो इंग्लिश होगा, जैसा कि पहले भी जो है आरआरबी अपने वेबसाइट पे रिलीज किया था। ठीक है दोस्तों। और तीसरा ये कह रहा है दोस्तों, तीसरा जो ऑप्शन है इसमें क्या दिया हुआ है कि जब आप लोग हॉल में बैठेंगे दोस्तों, तो आपको 3 चरण में जो है वो टाइपिंग टेस्ट के लिए रेडी किया जाएगा। सबसे पहला जो है दोस्तों वो क्या होगा, तो टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए 1 मिनट दिया जाएगा दोस्तों आपको वार्म अप करने के लिए, वही देखने के लिए दोस्तों कि कीबोर्ड सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। उसके बाद से 30 सेकेंड का ब्रेक दिया जाएगा, और उसके बाद से दोस्तों आपका जो रियल टेस्ट है वो 30 सेकेंड के ब्रेक के बाद रियल टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। और नंबर 4 पॉइंट क्या कह रहा है दोस्तों कि जो भी स्किल टेस्ट जो स्पीड होगा वो 10 मिनट जो है वो कंप्लीट करने के बाद कैलकुलेट किया जाएगा। और यदि कोई जो स्टूडेंट है यदि इंग्लिश में 300 वर्ड 10 मिनट में नहीं टाइप कर पाता है या 250 वर्ड नहीं टाइप कर पाता है, तो उसका जो है वो रिजल्ट में काउंट नहीं किया जाएगा दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों आप लोग कोशिश करें कि 300 वर्ड से अधिक ही टाइप करें, और उसको 300 वर्ड टाइप करने के बाद आप लोग उसे फिर से रिपीट कर सकते हैं। यही फोर्थ ऑप्शन में कहा गया है, ये आप लोग देख लीजिएगा। और चलिए दोस्तों नेक्स्ट में देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट दिया है दोस्तों कि जो आपका मिस्टेक होगा, जो टाइपिंग कैलकुलेट किया जाएगा वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो दोस्तों देख लीजिए, जो मिस्टेक होगा दोस्तों इसमें दोनों मिस्टेक काउंट किए जाएंगे, एक तो नंबर ऑफ फुल मिस्टेक और एक नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक। तो इसको काउंट करके टोटल मिस्टेक जो है वो बनाया जाएगा। उसके बाद से जो है वो नंबर ऑफ मिस्टेक, यानी कि जितने भी नंबर ऑफ मिस्टेक हुए हैं उसमें से 5% टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स टाइप में से घटाया जाएगा। जैसा कि दोस्तों इसके पुराने नोटिस में भी ऐसा ही था, तो वैसे ही है, ये आप लोग देख लीजिएगा। और नेक्स्ट में क्या कह रहा है दोस्तों, जो फाइनली जो टाइपिंग स्पीड निकाला जाएगा वो कैसे निकाला जाएगा दोस्तों। तो नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइप, यानी जो भी दोस्तों आप लोग टोटल वर्ड टाइप किए होंगे, जैसे 400 वर्ड टाइप किए हो या 300 वर्ड टाइप किए हो, उसके बाद से उसमें से फाइनल काउंट ऑफ मिस्टेक, यानी जो फाइनल यहाँ पे काउंट मिस्टेक किया जाएगा उसमें इंटू 10 का गुणा करके, और जो भी टाइम है 10 मिनट, तो टाइम से जो है वो डिवाइड कर दिया जाएगा। इससे इससे आपका टोटल जो है वो स्पीड काउंट हो जाएगा। जैसे कि लिए यहाँ पे दोस्तों एग्जांपल के लिए दिया गया है कि 400 वर्ड यदि आपने टाइप किया है और 10 मिनट का टाइम है, और जो फाइनल काउंट मिस्टेक है दोस्तों वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो यहाँ पे 400 वर्ड आपने टाइप किया है, 10 जो है आपका मिस्टेक है, तो
उससे मल्टीप्लाई करके इंटू 10 बट्टे यानी कि जो डिवाइड है वो 10 से कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे टोटल आपका जो है वो स्पीड निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग कोशिश कीजिएगा दोस्तों कि आप लोग अपना स्पीड अधिक से अधिक रखें और एक्यूरेसी भी मेंटेन रखें, तभी दोस्तों आपका टाइपिंग जो है वो क्वालिफाई हो पाएगा। और 7 नंबर पॉइंट में कह रहा है दोस्तों कि कैंडिडेट आर एडवाइज टू रिफर ओनली टू दी ऑफिशियल वेबसाइट, यानी कि दोस्तों ये स्टूडेंट को कहना चाह रहा है कि जो भी नोटिस आता है वो केवल जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे जो नोटिस है केवल आप लोग उस पर ही भरोसा करें, ऐसे फेक नोटिस पे भरोसा ना करें। और 8 पॉइंट में कह रहा है दोस्तों कि आप लोग किसी भी मिसगाइड में ना पड़े दोस्तों, किसी भी बहकावे में ना है कि कोई पैसा दे रहा है मैं आपका टाइपिंग क्वालिफाई करा दूंगा, ये करा दूंगा, तो आप लोग इसके चक्कर में ना पड़े दोस्तों। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आप लोग को कोई क्यूरी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो इसमें जो हाईलाइट के लिए कुछ भी नहीं कहा गया है दोस्तों कि वर्ड हाईलाइट रहेंगे कि नहीं रहेंगे। ठीक है, और इसमें फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक का जिक्र किया गया है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। वर्ड जो है वो हाईलाइट भी हो सकते हैं और नॉन हाईलाइट भी हो सकते हैं, तो आप लोग दोस्तों दोनों में प्रैक्टिस कीजिएगा। आपके एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद जय भारत।